नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप लोगों से यही अनुरोध रहेगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी जान पहचान वालों के साथ शेयर भी कर दें। आपके सब्सक्रिप्शन से हम लोगों का मनोबल बढ़ता है और अच्छी अच्छी जानकारियाँ लेकर आते हैं। फिर भी आज आपको एक ऐसे सिरप के बारे में बताएंगे जो सबसे सस्ता खांसी का सिरप है और ये केवल स्प्यूटम या बलगम युक्त खांसी के लिए उपयुक्त है। अगर आपको बलगम आ रहा है तो उस तरह की कफ में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप कफिंग करते हैं, खांसते हैं, तो कुछ लोगों में थोड़ा झाग टाइप का बलगम आता है, कुछ लोगों में गाढ़ा बलगम आता है, कुछ लोगों में लगता है कि गले में कुछ फंसा हुआ है और साँ साँ की आवाज़ आने लगती है गले से। इस तरह की खांसी जो होती है, आपको ये समझ जाना चाहिए कि आपके फेफड़े में भी कफ पड़ा हुआ है, फेफड़े में बलगम है। इस वजह से साँ साँ की आवाज़ आती है और खांसी भी आती है। तो इस तरह की खांसी के लिए सबसे सस्ता सिरप है। अगर आप इसका इस्तेमाल करके देख सकते हैं, अगर इससे अच्छा नहीं हुआ तो आप डॉक्टर की सलाह से ही दवा लीजिए। फिर भी थोड़ा बहुत आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिरप को बोलते हैं रेस्पायरा सिरप, जो सबसे सस्ता है। इसका दाम केवल 28 रुपये है। बच्चों को भी पिला सकते हैं, बूढ़ों को भी पिला सकते हैं। किसी को भी खांसी आ रही है तो इसको दे सकते हैं। और इसमें इतना अच्छा कॉम्बिनेशन इसका है कि जो आपका स्प्यूटम जो होता है, बलगम होता है, फेलगम होता है, उसको ये ढीला करके फेफड़े से पतला करके बाहर निकालता है। अगर कहीं चिपका रहता है बलगम तो उसको ये पतला करता है और आपकी कफिंग के थ्रू ये बाहर निकालता है। तो इस सिरप को आप किसी को भी दे सकते हैं। हाँ, शुगर वाले पेशेंट को नहीं देना है। और इसका कॉम्बिनेशन है एम्ब्रॉक्सिल, साल्बुटामॉल सल्फेट्स और ग्यूफेंसिन्स। ये तीनों जो हैं आपके कफ को निकालने का काम करते हैं, स्प्यूटम को बाहर निकालने का काम करते हैं कफिंग के थ्रू। जैसे आप कफिंग करेंगे तो स्प्यूटम बाहर निकलेगा। इस तरह के अगर आपको कफिंग आ रही है, खांसी हो रही है, तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे सिरप हैं, इससे महंगा भी है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे सस्ता सिरप यही है। अगर आपको आराम नहीं हो रहा है इस सिरप से तो डॉक्टर की सलाह से ही दवा लीजिए, वरना ज़्यादा दिन तक अपने से इलाज मत करिए। नुकसान भी हो सकता है कि धीरे धीरे आपको गंभीर बीमारी कोई हो जाए। तो बिना डॉक्टर की सलाह के कोई दवा मत लीजिए। धन्यवाद।